ओए लगाई दया दिखा सही ना मने नो पता दातला म्हणजे ओरठा मजे ना आ रहा सर वाला उठाया तुमने ओके पर सुनो व्यू बैठेगा
ड्राइवर बा खींचा खड़ा करो रोट लेगा कल से मत ले जाओ मशीन पा मत जाओ डाल दे जावत में गई किस तरह बनी एक बन गए 2244 से
थोड़ी माटी माटी थोड़ी चलो पहाड़ है बेटा नहीं चीटी डोड़े ही लेर मन में 15 फिर आगे मैं जा रहा हूं जैसे अच्छा कलोनी वहां का देर पर कपल बैंक नहीं पानी जाना ले से क्या लगा दी हमने का ड्रैगन हो
टाइम देखने चला गया यार। मैंने चालू कर छोड़ रहा था। नंबर जमा ना 30 नंबर आई आपस मुझे एक बिना बच्चों लगे मैं तो पढ़ा हमारा परिवार मैं सबसे पहले 100 दिन खुआई, दूसरा नंबर जमा होगा, तीसरा में आई लोग और चौथे जल्लू साहब मैं तो सब याद आप पूरा बचो सब लोग देख रफीक या और रफीक या एंगल सही भर जैसे पूरी यार ट्रैक्टर पूरा और दोस्तों ये फार्म ट्रक 60 ट्रैक्टर है, जैसे भी 3DX मशीन है और लोडिंग फॉर मिट्टी जैसे भी मशीन एंड फार्म ट्रक 60 ट्रैक्टर ट्रॉली फुल लोडेड ट्रॉली एंड समथिंग ऑलवेज माय वीडियो फुल वॉच एवरी बॉय एवरी पर्सन एवरी डे एवरी टाइम प्लीज़ सब्सक्राइब करो, हमारी फुल वीडियो वॉच करो। दोस्तों हमारे YouTube चैनल को देखें और हमारे वीडियो को फुल वॉच करें और हमारी सभी वीडियो को देखने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन बटन दबाएं और लाइक कमेंट ज़रूर करना। दोस्तों हम आपके लिए इतनी मेहनत करते हैं, धूप में जाके वीडियो बनाते हैं और आप हमारे एक भी लाइक नहीं करते, ना ही वीडियो को चैनल को सब्सक्राइब करते, ना ही वीडियो को पूरी देखते हो और पूरी वीडियो देख करो दोस्तों आप हमारी। दोस्तों ट्रैक्टर फुल लोडेड हो चुका है, अब देखते रहिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को, हम आपके लिए नई नई वीडियो बनाते रहेंगे। अब ट्रैक्टर स्टार्ट होकर चल जाए, देखो बहन चौथ पर कैसे भगा रहा ट्रैक्टर को, देखो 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 भाई ट्रैक्टर इसमें बहुत बुरा चला है, ट्रैक्टर हैवी ड्राइवर है दोस्त ये बंदा, देखो एक झटके में ले गए उपाड़ के ट्रैक्टर को, फार्म ट्रक 60 को। चूहे का चक्कर भर ले वो पहले में। चलेगा आगे बड़ा उठेगा ना उठे ये 60 की बड़ा दोस्तों ये हमारे अनीस खान जी हैं, जिनका YouTube चैनल है WW मैं ना जानूँ आगे।
वीडियो देख तू क्रिएट देख तुम डोल डोल के बनाओ मैं लोट लोट बनाऊँ समझा ये मुर्गा है वीडियो कुमार करे कोई एक्टिंग वीडियो पूरी बनाए वॉच करेगा सब मैंने तो थंबनेल लो फोटो अब उठा गुड़ी यार अभी दो तरफ पर लोग अल्लाह रहम रोबिले यार बेटा पाइप ले जाए हुई पटा क्यों पाइप पे आए ये पाइप पड़ोगे हिन पटक ले और पाइप पड़ा जहाँ हाँ फोटो पड़ो है वो बेचेंगे पाइप में मैं हाथ मोल दे तो मैं खींच लूँगी ऊपर फेंक दे एक बार तो यार वो होने से लगा दे मान तो यार ये सस्ते यूट्यूबर नीचे गिर चुके हैं यानी खान आ रहे हैं सामने से ये रफीक खान है इनका यूट्यूब चैनल है जेसीबी की वीडियो हाँ जो भी कुछ है नंबर आप कह रहे यार ने मुझको की ना लग रही है वीडियो बनाना है
दोस्तों हमारे एक YouTube चैनल वाले को तुक नहीं लग रही है वीडियो बनाने की। नोट के बना, उसको नोट के बनाने की आदत है वीडियो। ये महिंद्रा 275, क्या लुकिंग है ट्रैक्टर की, क्या फैसिलिटी है ट्रैक्टर की। दोस्तों देखिए वीडियो को, चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। थंबनेल चौकीदार ये हमारे सस्ते यूट्यूबर है अनीस खान। अरे हमारा आंधा है। गाइस ये हमारी न्यू जेसीबी है। 2065 मॉडल। ये हमारी पटवारी की मशीन है। ये हमारा पटवारी है। ओनिस हमने बॉकेटा अगली सब धरवा ट्रैक्टर की भाई जोर से दिवाएं ना वो से दिखवा दे 30 सेकंड हमने रिस्क कॉन्ट्रैक्ट वाला लिएगा ऑपरेटर पे विश्वास जा फेमस होना ऑपरेटर विश्वास करना बड़े कौन पे तो पैसे इतने उठाएगा ना रे पिलर में खंबा आगा वैसे ना उठे बहुत ध्यान से हटावे ना यार ये कैसा से भर रहा है मस्त आगे कुछ फट भर रहा है बहुत
फेसबुक से आस पास का आदमी जानने लग जा पानी आस-पास का ना मुलाकात हो जाए एक बार काम देख लो गए एक जगह तो फेसबुक से जानकारी जब जा उन काम ओके कर जो उन काम बताना है साहब हम काम करना पर मुलाकात फेसबुक से हो जा तो लाइव तुम्हें करो नोटिफिकेशन आ जाए हाँ करो एक ही मतलब है कुछ होवे जब डायरेक्ट क्लोज का खत्म होवे वो बंद कर रखो लाइव अभी फिलहाल मतलब जो वीडियो रुक सके लाइव में रुक सके ना रुक जा फोन आ जा जब रुक जा फिर दोबारा चलानी पड़े वो चल जाएगी कोई वीडियो पर जो बीच को कंटेंट तो जितनी बात करिए वो गायब हो जाएगा ओए एक बार छोरा बिठा 12-6 साल का बच्चा जैसे भी चलाते हुए हमने ले लेंगे सारा जेसीबी हाँ जेसीबी दिक्कत है ही ना हैं जेसीबी दिक्कत है ही ना ना पीछे लू बिठा पिछले लोडर से थंबनेल चाहे अब ट्रैक्टर फ्री हो जाएगा जब फट के हाँ रोहित हाय हेलो कुछ तो बोल दे वीडियो में अभी तो ऐसे एंगल से बना रहो जैसे सच्ची माँ यूट्यूब चैनल वाला ये ही नहीं आएगा पैप ना हटा भी कभी गए पैप थोड़ा सा कर कायो कभी गए पैप थोड़ा सा कर कायो वीडियो रोक के करिया सोनालिका 745 दोस्तों आज सोनालिका 745 आ गया उसकी वीडियो बनेगी हमारे YouTube चैनल पर उसको डालेंगे आज हम इसके बाद में कबाड़ी कोई काम ले जाए ना उठना था ट्रैक्टर और देख ले पीछे लो ट्रैक्टर आ रहा है
ये से भरे और ऊपर ले दो अब ये मैंने कहीं गई तो कहीं गई चैलेंज कहते हैं इंसान करने और मुश्किल है चमके ऑफ करे ये दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारे न्यू वीडियो को देखें और फुल वॉच करें वीडियो को। जैसे भी मशीन ट्रैक्टर ट्रॉली को भरती हुई वीडियो हैं, इन सबको फुल वॉच करें वीडियो को। फुल वॉच वीडियो करें। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें वीडियो को, कमेंट्स करें, लाइक करें। देखिए हेलो गाइस, आज आपके लिए नई वीडियो बना रहे हैं। हम एक सुपर हिट वीडियो बना रहे हैं। दोस्तों हमारे वीडियो को देखें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। न्यू वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपको तो हमारी सूचना मिलती रहेगी नई नई वीडियो डालने की। जैसे भी मशीन की जो मिट्टी भरती है, लोडिंग का काम करती है, इसके लिए हम आपके लिए नई नई वीडियो डालते रहेंगे हमारे यूट्यूब चैनल पर। हाँ जी, ये हैवी ड्राइवर है जी, हाँ सुपर हैवी ड्राइवर। बकेट द्वारा मशीन बकेट द्वारा ट्रॉली को भरता है। महिंद्रा 275 ट्रैक्टर है, महिंद्रा। हम आपके लिए नई नई वीडियो डालते रहेंगे हमारे यूट्यूब चैनल पर, आप देखते रहना जी। हाँ, ऑल द बेस्ट। हेलो गाइस, नई वीडियो देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, शेयर करें वीडियो को देखने के लिए। और देखो किस तरीके से बोर्ड भरती है मशीन। अब शाम होने को जा रही है, मशीन भी जाने की तैयारी में अपनी। ये इंजीनियर साहब बैठे हैं मशीन में, जुबैर खान जी। ये ऑपरेटर को समझाते हैं कैसे चलाना मशीन, ऐसे नहीं चलाना।